गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते। हाजिर है मनप्रीत थोड़ा लेके खास प्रोग्राम मॉर्निंग विद मनप्रीत दे नाल। सो तुसी सोच रहे होगे अज सवेरे सवेरे अखबार आ मेरे हाथ पर, जे सवेर दी जिहड़ी शुरुआत आ चाह दी चुस्की ते अखबारां दे नाल हो जाए तां क्या बात आ। पर फिलहाल मेरे को चाह दी चुस्की तां नहीं हैगी, पर अखबारां जरूर हैगियां कि अज अखबारां दे विच किहड़ी खबर जिस ते ज़्यादा जिहड़ी हैगी तुहाडा सारियां दा जिहड़ा ध्यान जाएगा, ਕਿਹੜੀ ਖਬਰ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚਿਆ, ਕਿਹੜੀ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਕਿਸ ਖਬਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਪਹਿਲ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਉਹ ਸਭ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਸਮ ਦਾ ਹਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਦਾ। ਮੌਸਮ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਧੁੱਪ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਚੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਆਪਣੀ ਰਫਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆ, ਪੰਛੀ ਵੀ ਉਡਾਰੀਆਂ ਮਾਰ ਰਹੇ, ਹਰੇ ਕੋਈ ਆਫਿਸ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਪਰ ਧੁੱਪ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਮੀਂਹ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਫਾਈਨਲੀ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਠੰਡ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਮੀਂਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਧੁੱਪ ਨਿਕਲ ਆਈ ਆ ਅਤੇ ਬੜੀ ਹੀ ਨਿੱਘੀ ਅਤੇ ਸੁਨਹਿਰੀ ਧੁੱਪ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਸੀ ਮੌਸਮ ਦਾ ਹਾਲ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੌਸਮ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰਾਂਗੀ, ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਅਖਬਾਰਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਅਖਬਾਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਅਖਬਾਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਾ ਹਰੇਕ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਪੋਲੀਟਿਕਸ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਭ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ। ਸੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਖਬਾਰ ਪੜ੍ਹਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖਾਮੀ ਨਹੀਂ, ਤੋਮਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਆ ਕਿ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਿਹੜੇ ਰਾਗ ਅਲਾਪੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਤਿੰਨੋਂ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਨੇ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਤਰੱਕੀ ਦੇਣ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਉਹ ਬਣਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਸੋ ਇਸ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੋਮਰ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਤਿੰਨੋਂ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਵਕਾਲਤ ਕਰਦੇ ਆ ਕੇਂਦਰੀ ਖੇਤੀ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੋਮਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਸੋਧ ਦੀ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਖਾਮੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੰਦੋਲਨਕਾਰੀਆਂ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਮਦਰਦੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਕਾਨੂੰਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਵੀ ਖਾਮੀ ਲੱਭਣ 'ਚ ਨਾਕਾਮ ਰਹੇ ਨੇ। ਰਾਜ ਸਭਾ 'ਚ ਅੱਜ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਭਾਸ਼ਣ 'ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਮਤੇ ਦੌਰਾਨ ਹੋਈ ਬਹਿਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਸੂਬੇ ਤੱਕ ਸੀਮਤ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਭੜਕਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਸੀ। ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਕਿਤਾਬਚੇ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦਿੰਦਿਆਂ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੁਕਤਾਚੀਨੀ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਤੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਸੇ ਖੇਤੀ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਖੂਨ ਸੇ ਖੇਤੀ ਸਿਰਫ ਕਾਂਗਰਸ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਭਾਜਪਾ ਖੂਨ ਸੇ ਖੇਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਮੁੜ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਰਾਗ ਲਾਪੇ ਗਏ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖਬਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਕਿ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੋਮਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੁੜ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਰਾਗ ਲਾਪੇ ਗਏ ਨੇ, ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧੇ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਭੜਕਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਨਾਕਾਮੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜਾ ਭੜਕਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਆ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸੀ ਆਗੂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਸ਼ਬਦੀ ਹਮਲਾ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਬੈਰੀਗੇਡਾਂ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਬਰਲਿਨ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਧ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਵਿਰੋਧੀ ਅਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਕਹੇ ਜਾਣ 'ਤੇ ਸਖ਼ਤ ਇਤਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੌਜੂਦਾ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਸਿਰਜਣ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਾਜ ਸਭਾ 'ਚ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਭਾਸ਼ਣ ਸੰਬੰਧੀ ਧੰਨਵਾਦੀ ਮਤੇ 'ਤੇ ਹੀ ਬਹਿਸ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਹਿੰਸਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਰਪੱਖ ਜਾਂਚ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਆ ਇਹ ਸਭ ਜਿਹੜਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕੀਤੀ। ਪਰ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਖਬਰ ਮੈਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਖਬਰ ਹੈ ਚੱਕਾ ਜਾਮ। ਜੀ ਹਾਂ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਯਾਨੀ ਕਿ 6 ਫਰਵਰੀ ਦਿਨ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ 12 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਅਤੇ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਖਬਰ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਬਾਰਡਰਾਂ 'ਤੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਸੇਵਾਵਾਂ ਬੰਦ ਕਰਨ, ਬਿਜਲੀ ਪਾਣੀ ਕੱਟਣ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਅਤੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਅੰਦੋਲਨਕਾਰੀਆਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਲਈ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ 12 ਤੋਂ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ 3 ਘੰਟਿਆਂ ਲਈ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਕੌਮੀ ਅਤੇ ਰਾਜ ਮਾਰਗਾਂ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਪਰ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਅਤੇ ਐਂਬੂਲੈਂਸ, ਸਕੂਲ ਬੱਸਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਵਾਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦਿੱਲੀ, ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਦਾ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ
समर्थन करके किसानी कोल च सहयोग देन। मोर्चे वालों डॉक्टर दर्शनपाल ने दसिया कि चक्का जाम पूरी तरह शांतमय ते अहिंसक होवेगा। उन्हें प्रदर्शनकारियों नूं अपील की है कि सरकारी अधिकारियां मुलाजमां जाम नागरिकां नाल ना उलझण ते खुद भी चौकसी रखण के कोई शरारती अंसर माहौल बिगाड़न की जड़ी हैगी कोशिश ना करे। सो लगातार ही किसानों के वलों जिहड़ा हैगा अपना अंदोलन तिखा किया जा रहा है क्योंकि केंद्र सरकार राग लाप रही है ते हुण जिहड़ा आ चक्का जाम करन दा ऐलान जिहड़ा कीता होया सी अज फाइनली ओह दिन है 6 फरवरी दा जदों किसानों के वलों जिहड़ा 12 बजे तो लैके 3 बजे तक जिहड़ा हैगा चक्का जाम कीता जाएगा। पर इत्थे सवाल यह है कि इस चक्के जाम दे नाल केंद्र सरकार ते दबाव बनाया जा सकदा है कि इन्हां कानूनां नूं रद्द करे कि उन्हां दीआं मंगां जिहड़ीआं मन्नीआं जा सकदीआं ने जिहदे विच जिहड़ी हैगी आ बिजली पानी कट्टण दा जिहड़ा विरोध किया जा रहा उस तो बहाल करे ते दूसरा जिहड़े गिरफ्तार किए अंदोलनकारी आ उन्हां नूं रिहा करे। सो सारे सवाल ने मना दे विच जिन्हां नूं लै के जिहड़ा हैगा अज चक्का जाम जिहड़ा किया जा रहा पर की सरकार दे वलों सरकार ते इस चक्के जाम नूं लै के कोई दबाव बनाया जाएगा जां फिर कदों जिहड़ी हैगी केंद्र ते किसानां दी मुड़ तों मीटिंग होवेगी क्योंकि हाले तक इन्नीआं मीटिंग्स हो चुकियां ने कोई भी सहमति जिहड़ी हैगी नहीं बनी। सो देखणा होवेगा कि इस चक्के जाम दा जिहड़ा हैगा की असर रहिंदा आ किसानां ते सरकार ते जिहड़ा हैगा। और अपील भी इह कीती जा रही है कि इस चक्के जाम नूं जिहड़ा हैगा शांतमई तरीके दे नाल कीता जावे कोई भी जिहड़ी हैगी आ अहिंसक इहदे विच चीज़ां ना हो। सो अगली खबर का रुख करते हैं ट्रिब्यून के पेज नंबर 3 ते लगी है खबर है आप वालों झाड़ू चलाऊ यात्रा का जिहड़ा हैगा आगाज़ किया गया आ की आ मैं पढ़ के दसदी हाँ। पंजाब विधानसभा च विरोधी धिर के आगू हरपाल सिंह चीमा का कहना है कि 4 सालों डक्का भन के दोहरा ना करने वाली कैप्टन सरकार नू कारपोरेशन ते कौंसलां च हार हुंदी विखाई देण ते चोणां लुट्टण ते उतर आई है। उन्हां कई शहरां च होई हिंसा दा जिक्र करदिआं चोण कमिशन तो उम्मीदवारां दी सुरक्षा ते नीम फौजी दस्तियां दी निगरानी हेठ चोण अमल नेपरे चढ़ाउण दी मांग कीती है। उन्हां किसान संघर्ष च गए वोटरां दीआं वोटां ऑनलाइन पाउण दी वकालत कीती है। झाड़ू चलाऊ यात्रा मुहिम दा सूबाई पद्धर आगाज़ करन लई अद्धी दर्जन तो वध आम आदमी पार्टी दे विधायकां नाल बठिंडा आए चीमा वित्त मंत्री मनप्रीत बादल ते भी उन्होंने निशाने साधे ने। उन्होंने कहा कि खजाना मंत्री ने विधानसभा चोणां मौके कहा कि 2 सालों चो पंजाब दा बजट सरप्लस कर देंगे पर स्थिति यह है कि कर्जा लैके जिहड़ा सरकार अपना डंग टपा रही है। उन्होंने मनप्रीत सिंह बादल समर्थकों वालों बठिंडा आप दे विच जिहड़ा हैगा कथित तौर पर पोस्टर ते बैनर फाड़न दे भी जिहड़े हैगे इल्जाम लगाए। नगर निगम चोणां जिहड़ियां ने 14 फरवरी नूं जिहड़ियां होण जा रहियां ने ते हरेक राजनीतिक पार्टी वालों अपनी कमर कसी हुई है। चोण प्रचार किया जा रहा सी नामजदगियां भरिया जा रही सी ते नामजदगियां भरन के दौरान की होया भी वर्ल्ड पंजाबी टीवी ने तुहानूं पहल के आधार पर दिखाया सीगा। जलालाबाद सुखबीर बादल का हलका श्रोमणी अकाली दल के प्रधान का हलका जिथे कि सुखबीर बादल की गड्डी ते हमला किया गया सीगा गोलियां भी चलिया सीगियां गड्डी ते पत्थर सुट्टे गए सी। उस तो बाद सुखबीर बादल दे वलों जिहड़ा धरना लगा दिता गया सीगा ते नाल ही जिहड़ा जे मैं तरन तारण की गल करां तो उस दिन तरन तारण दे विच भी जिहड़ा हैगा हिंसक झड़पा हुईयां सी पत्थरबाजी हुई सी ते गोलियां जिहड़ियां ओह भी किते चलण दी जिहड़ी खबर आ ओह सामने आई सी। सो अकाली ते कांग्रेस ही जिहड़े हैगे एक बार फिर तो सामने आ आमो सामने ने नगर निगम चोणां नूं लै के एक दूजे ते जिहड़े आ निशाने आ ओह साधे जा रहे ने ते हुण फिर जिहड़ा हुण आप वल्लों झाड़ू चलाओ यात्रा दा आगाज़ किया गया है नगर निगम चोणां नूं देख के ही कांग्रेस से निशाने साधे गए थे। तुसी आप ही अंदाजा लगा सकते हो कि राजनीतिक पार्टियां सत्ता हाथ दे विच लैण लई जिहड़ा हैगा आ किस कदर जिहड़ा हैगा किस हद तक वो जा सकदियां ते हुण जिहड़ा हैगा डंके वजाए जा रहे ने चोणां नूं लैके भी ते होर भी ते इस तों इलावा होर कि मेन खबर आ उत्ते भी गल करदे आ पर अज मेन खबर है 12 तों 3 बजे तक जिहड़ा हैगा किसानां दे वलों चक्का जाम करन दा ऐलान जिहड़ा आ उह कर दिता गया आ। सो अज जिहड़ा हैगा इस दे लई सारियां पार्टियां जे कह लो किसान तैयारियां कर रहे सी किसान हुण पब्बा भार ने इस नूं लैके। सो इस तों इलावा जे मैं गल अजीत अखबार की करा तो अजीत दे विच केड़ी खबर नूं अहमियत दित्ती गई इहदे विच भी जिहड़ा आ तोमर दे बयान दी जिहड़ी हैगी आ गल कीती गई आ मैं तुहानूं एक बारी दिखा दिंदी आ तोमर दा बयान ते नाल ही जिहड़ा आ
इस बयान दे विच जड़ा हैगा ते संयुक्त किसान मोर्चे वालों जड़ा चक्का जाम किया गया जा रहा है वह भी जड़ा सो मौसम का मिजाज जड़ा हैगा बहुत ही सुहावना है। धुप जड़ी हैगी पूरी तरह चढ़ी हुई है। तुसी चाह पीओ, खबरां मैं तुहानू जड़ियां दस ही रही हूँ केड़ी केड़ी इंपोर्टेंट है की अज होण जा रहा है ते अखबारां विच केड़ी खबर दा की किस खबर नू जड़ी हैगी पहल दित्ती गई वो सारियां खबरां तुहानू असी दस रहे हैं। तो इस तों इलावा जे मैं गल हुण करां रिजर्व बैंक दी, रिजर्व बैंक ने रैपो दरां नू 4% ते बरकरार रख्या है। मैं तुहानू पढ़ के दस दिनी हाँ, भारतीय रिजर्व बैंक ने जड़ा मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी यानी कि MPC समीख्या च प्रमुख नीतिगत दर च कोई बदलाव नहीं किया ते रैपो नू 4% ते बरकरार रखा। इस तों भाव है कि लोगों नू घर वाहना समेत होर कर्जियां दियां किश्तां च कोई बदलाव नहीं होवेगा। हालांकि केंद्रीय बैंक की MPC ने नीतिगत उधार रुख नू जड़ा बनाई रखे है जिसका मतलब है कि भविख च लोड़ पैण ते करोना संकट नाल प्रभावित अर्थव्यवस्था नू समर्थन देण दे लई मुद्रा स्फीति नू काबू च रखते हुए नीतिगत दरां च कटौती की जा सकती है। रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत ने दास ने जड़ा हैगा MPC के फैसले बारे जानकारी देंदे हुए अपने ऑनलाइन संबोधन च कहा है कि नीतिगत दर रैपो नू MPC दे मैंबरां ने आम सहमति नाल 4% ते बरकरार रखण दा फैसला कीता। इस फैसले तो बाद रैपो दर च 4% जद के रिवर्स रैपो दर 3.35% बनी रहेगी। रैपो दर वो है जिस ते केंद्रीय बैंक वणज बैंका एक दिन का उधार दिंदा है ते रिजर्व जड़ा हैगा रिवर्स रैपो दर वो है जिस ते बैंक अपनी जमा राशि केंद्रीय बैंक दे कोल रखते हैं। सो जड़ा हैगा ये 4% ते जड़ा बरकरार रखे है रिजर्व बैंक रैपो दर नू। सो फिलहाल ये सी अज दियां जड़ियां इंपोर्टेंट खबरां कि केड़ियां केड़ियां इंपोर्टेंट खबरां नगर निगम चोणां नू लैके भी जड़ियां राजनीतिक पार्टियां पब्बा भार ने, किसानी अंदोलन भी लगातार जड़ा हैगा पक्या होया। अज 73 दिन हो गए ने किसानी अंदोलन नू लगातार कायम है ते मौसम भी जड़ा हैगा लगातार ही सानू जड़ी सुनहरी धुप दे रहा है बहुत ही निघी है। थोड़ी देर दे विच होर भी तिखी धुप आ जाएगी। जिहड़े काम तुसी जड़े हैगे धुप दे विच कर सकदे हो सो फटाफट जड़े हैगे खत्म कर लियो क्योंकि कल दा कोई पता नहीं, जे फिर धुंद आ गई तां सारे काम जड़े हैगे आ बहुत ही औखे हो जाणगे। सो किसानी अंदोलन दे वलों जो अज देश व्यापी चक्का जाम दा ऐलान कीता गया सी उसदा समा 12 बजे तो लैके 3 बजे तक दा रख्या गया आ। हाँ, हालांकि एंबूलेंस से होर जरूरी वाहनों नू जड़ा हैगा इजाजत होवेगी जाण दी, पर देश व्यापी हड़ताल है ते नाल ही किसानां वलों लोकां नू भी अपील की गई है कि उन्हां दा जड़ा साथ दिता जाए तां जो केंद्र सरकार ते दबाव बनाया जा सके इन्हां कानूनां नू जड़ा हैगा रद्द वो कर दिता जाए। सो 12 बजे तो 3 बजे तक अज देश व्यापी हड़ताल है किसानों की, देखना होगा कि इस देश व्यापी हड़ताल के नाल केंद्र सरकार पर दबाव बनाया जा सकता है। तो मैं थोनू भी अपील करती हाँ कि जो थोड़े मन के भी कोई सवाल है किसानों प्रति की कोई सवाल है थोड़े मन के केंद्र सरकार नू तुसी की कहना चाहते हो, सरकार किसानों नू की कहना चाहते हो, तो तुसी अपने जड़े विचार है सानू कमेंट्स के जरिए दस सकते हो ता जो मैं अपनी अगली वीडियो दे विच थोड़े सारे विचार ते चर्चा करा ते थानू जड़ा हैगा उन्हां दे आंसर देवां ते थोड़ी आवाज़ किसानों तक भी ते केंद्र तक भी जड़ी हैगी पहुँचाई जा सके। ते नाल ही एक होर खास अपील वो है कि जो तुसी साडे तुहानू वीडियो पसंद आई होवे तां लाइक ते शेयर जरूर करियो तां जो इनफॉर्मेशन जिहड़ी हैगी आम लोकां तक भी पहुँच सके। ते नाल ही साडा चैनल सबसक्राइब करना ना भुल्लियो क्योंकि साडे चैनल ते तुहानू पल पल दी अपडेट जिहड़ी हैगी पहल दे आधार ते वो मिलदी रहेगी। सो फिलहाल इन्ना ही, असी कल फिर हाजिर होवांगे अखबारां दे नाल चाह दी चुस्की दे नाल किहड़ियां किहड़ियां इंपोर्टेंट खबरां ने तो ते विचार चर्चा करांगे ते तुसी लगातार बने रहो मॉर्निंग विद मनप्रीत दे नाल।